बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। न्यू अपडेट के साथ महकमा मौसम के ताज़ा पर नाज़रीन एक मरतबा फिर से बारिशों के लिए तैयारी पकड़ लें। समोसे और पकौड़े बनाने का सामान जल्द से ले लें क्योंकि आने वाले दिनों तक पंजाब भर में मूसलाधार बारिशों के इम्कान। तफसील से जाने से पहले हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करते। आने वाले दिनों तक मानसून के हवाले से बड़ी अपडेट हाजिर हुई है। याद रखें ताकवा से पहले 14 और 15 अगस्त के दरमियान पंजाब में दाखिल हो रहा है, जो पंजाब भर में 12 से इसके असरात देखने को मिलेंगे, जिससे रोजाना की बुनियाद पर कहीं कि बूंदाबांदी कहीं हल्की से दरमियानी की तेज़ बारिशों के इम्कान। जबकि हमारे जो प्यारे दोस्त हैं मुल्तान और बावलपुर डिवीजन है अमेरिका सादकाबाद के इलाके वाले, ये भी तैयारी पकड़ ले। यहाँ पे भी 14 अगस्त से बारिशों का ताकवा सपेल मजीद शिद्दत इख्तियार करके पंजाब में दाखिल हो रहा है। मजीद इसमें बदलाव की गुंजाइश भी है और आने वाले 24 से 48 घंटों के दौरान मौसम कैसे रहेगा। तफसीलात जानने से पहले हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करते हैं क्योंकि हर रिलेटिव प्रेशर और बारिशों के हवाले से हमारी आपको लम्बा अपडेट रोजाना की बुनियाद पर पहुँचते हैं। इस वक्त इस्लामाबाद रावलपिंडी अटक चकवाल वाले तैयारी पकड़ लें क्योंकि कुछ देर के बाद इस वक्त स्वाबी और सवाद के आसपास इलाकों में गरज चमक का तूफान बना हुआ है। नीचे एक तरफ मर्दान और लोअर दिल के ऊपर एक गरज चमक का तूफान बनना है जो इस्लामाबाद रावलपिंडी की तरफ बढ़ रहा है। तो कुछ देर के बाद इस वक्त इस्लामाबाद में मतला साफ है, बिखरे बिखरे बादल हैं। 1 या 2 घंटे के अंदर इस्लामाबाद रावलपिंडी अटक हरीपुर एबटाबाद मासेरा मरी नथियागली इन इलाकों में तेज़ हवा और आंधी के साथ मूसलाधार बारिश के इम्कान मौजूद हैं। जबकि दूसरी तरफ देखें झेलम गुजरात हाफजाबाद गुजरावाला सियालकोट डस्का झंग इन इलाकों में मतला जुस्पी तौर पर मौजूद है। यहाँ पे भी गरज चमक के साथ कुछ देर के बाद एक ठंडा तरफ बनने के इम्कान मौजूद हैं, जो 1 या आधे घंटे के अंदर ज़बरदस्त मूसलाधार बारिश के इम्कान यहाँ पे बनने के इम्कान मौजूद हैं। साथ साथ लाहौर के वाले भी तैयारी पकड़ लें क्योंकि यह ठंडा साल बन गया, लाहौर को भी अच्छी बारिश देखने को मिलेगी। जबकि दीगर इलाकों की बात की जाए, दीगर इलाकों में भी कहीं मतला जुस्पी तौर पर अवरूद है। पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में जिसे एक मतलब फिर से गरज चमक के साथ तेज हवा और आंधी के साथ बारिशों के इम्कान मौजूद है और आने वाले 24 से 48 घंटों के दौरान पंजाब भर में एक मतलब फिर से मूसलाधार बारिशों के इम्कान मौजूद है, जो चंद मकानात पर अच्छी डेवलपमेंट होने के नज़र आ रही है। आज शाम या दोपहर के औकात में एक मतलब फिर से इस्लामाबाद रावलपिंडी अटक चकवाल झेलम यहाँ पे भी ज़बरदस्त बारिश के इम्कान है। जबकि डस्का सियालकोट लाहौर के आसपास इलाकों में आज कुछ इम्कान साहिवाल और मुल्तान के आसपास इलाकों में भी देखने को मिलेंगे क्योंकि यहाँ पे मतला जुस्पे तौर पर अवरूद है, कहीं बूंदाबांदी देखने को मिलेगी और मुल्तान के आसपास इलाकों में बदल तो रहेंगे, अगर शीत रही तो बूंदाबांदी देखने को मिलेगी, चांस 30% हैं। जबकि कोई सुलेमान बेल्ट पर यहाँ पे मतला जुस्पे तौर पर अवरूद बूंदाबांदी के इम्कान मौजूद है। जबकि फैसलाबाद साहिवाल में भी कुछ इलाकों में शौकोट इन इलाकों में बूंदाबांदी हो सकती है। जबकि सरगोदा के आसपास इलाकों में इस्लामाबाद रावलपिंडी अटक चकवाल मियाँ वाली इन इलाकों में कुछ हद तक डेवलपमेंट नज़र आ रही है। बाकी पंजाब के दीगर इलाकों में मौसम साफ और खुश्क रहेगा। आज रात को एक मतलब फिर से इस्लामाबाद रावलपिंडी लाहौर सियालकोट डस्का गुजरावाला इन इलाकों में तेज़ हवा और आंधी के साथ बारिश के इम्कान रहेंगे। कल 10 अगस्त के दरमियान भी पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में कहीं की बूंदाबांदी के इम्कान होंगे, जहाँ जहाँ आज बताया कल भी उस तरह के इलाकों में बारिश होगी, फिलहाल नज़र नहीं आ रहा। 11 अगस्त के दरमियान भी पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में कहीं की बूंदाबांदी देखने को मिलेगी। मौसम साफ और खुश्क रहने की पेशेंगोई की गई है जुनूबी पंजाब और वस्ती पंजाब में। जबकि 12 अगस्त के दरमियान मंगल के दिन भी कुछ हद तक डेवलपमेंट नज़र आ रही है, बूंदाबांदी हल्की से दरमियानी बारिशों के इम्कान रहेंगे। जबकि 13 अगस्त को शदीद बारिशों का ताकवा सपेल सियालकोट के ऊपर कश्मीर की वादियों पर पहुंचेगा। सियालकोट और लाहौर के अतराफ और गुजरावाला में डिवीजन में मूसलाधार बारिशों का सिलसिला शुरू हो जाएगा और ज़बरदस्त डेवलपमेंट नज़र आ रही है। जबकि ये सिलसिला इन इलाकों तक सियालकोट और इस्लामाबाद तक महदूद रहेगा, फिलहाल उसका जारी नहीं रहने का इम्कान हैं। मज़ीद गुंजाइश है तब्दीली में। जबकि 14 अगस्त के दरमियान ये ताकवा सपेल मज़ीद शिद्दत इख्तियार करेगा। जैसे डिप्रेशन सूरत बॉर्डर एरियाज पे पहुंचेगा, वैसे गरज चमक के तूफान बनना शुरू हो जाएंगे और तेज़ हवा और आंधी के साथ मूसलाधार बारिशें शुरू हो जाएंगी। अडन फलटने का खर्चा भी मौजूद है। ये सपेल बड़ा ताकतवर है, जिससे इससे चलते फिरते असरात पंजाब के दीगर इलाकों को देखने को मिलेंगे। 14 अगस्त के दरमियान पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में ज़बरदस्त डेवलपमेंट होने के इम्कान मौजूद है, जिसमें खानपुर रोही चोली सनपट्टी मुल्तान शुजाबाद कोटदू साहिवाल भूरेवाला आरेवाला पाकपतन सासा लाहौर गुजरावाला डस्का सियालकोट गुजरात झंग इन इलाकों में ज़बरदस्त मूसलाधार बारिशें के इम्कान मौजूद हैं। जबकि आप देख सकते हैं ये ताकवा सपेल बड़ी शिद्दत के साथ पंजाब की तरफ रवाना हुआ है, जो आने वाले दिनों तक पंजाब भर में शदीद बारिशों के सबक बनते रहेंगे। और इससे कोई सुलेमान पहल पर भी जब जो हमारे 14 अगस्त के दोस्त हैं जो घूमने फिरने का शौक़ रखते हैं,
جو جنوبی پنجاب کے لوگ ہیں ملتان اور باولپور ڈویژن والے، پلیز آگے 14 اگست کے دن انجوائے کرنا ہے تو فورٹ منڈو چلے جائیں، وہاں پہ زبردست موسلادھار بارش ہونے کے امکانات موجود ہیں، جبکہ 16-17 اگست کے درمیان پنجاب بھر میں موسلادھار بارشوں کا سلسلہ شروع ہو جائے گا، جس میں ملتان، رحم خان، صادقآباد، زہر پیر، اقبال آباد، اور شریف، روئی، چولی، سن پٹی، فورٹ آباد، ہرون آباد، چشتیاں، باور نگر، لوڈ، گجرانوالہ، ڈسکہ، مرود کے، اسلام آباد، راولپنڈی، اٹک، میاں والی، کلا سیداں، حفص آباد، منڈی، پنڈی گیٹ، ان علاقوں میں زبردست موسلادھار بارشوں کے امکانات رہیں گے۔